ادع الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن. ان الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فان امنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ہر قسم کی حمد و ثنا کبریائی و بڑائی بزرگی عز و شرف جاہ و جلال ہما قسم کی تعریفات و تسبیحات و تحلیلات و تکبیرات اس اللہ جل و جلالہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا رب العالمین ہے غفور الرحیم ہے هو الرزاق ذو القوۃ المتین ہے وہ اللہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں وہ ہمیشہ سے بے مثال تھا بے مثال ہے ہمیشہ سے باکمال و بے مثال رہے گا اسی کے لیے ہمارا جینا اور ہمارا مرنا ہے اسی پر ہمارا ایمان ہے ہمارا جھکنا اٹھنا بیٹھنا رکوع سجدے دعائیں قربانیاں عبادتیں سب اسی کے لیے ہے وہ اکیلا ہمارا مشکل کشا ہے وہی حاجت روا ہے ہر ایک کے گناہوں کو مغفرت کرنے والا ارحم الراحمین غفور الرحیم ہے قیامت کے دن کا مالک یوم الدین ہے ہر مخلوق کو روزی روٹی پہنچانے والا ہوا رزاق ذو القوۃ المتین ہے ہر ایک کے دلوں کا بھید جاننے والا علیم بذات صدور ہے وہ اللہ جس کے تعریفات و تسبیحات دنیا کی ساری مخلوق اپنے اپنے انداز میں بجا لاتی ہے اس اللہ کے بے شمار انعامات و احسانات و اکرامات ہیں ہمارے اوپر جن میں انبیاء کا مبعوث کرنا آسمانوں کے کتابوں کا نزول کرنا اور سارے انبیاء میں آخری نبی کو ہمارے لیے مبعوث کرنا یہ اللہ کی عظیم نعمت ہے اللہ رب العالمین کی حمد کے بعد
हम आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। हम्दो सलात के बाद आज 9 जून 2023 बरोज़ जुमा हैदराबाद की टोली चौकी के मस्जिद अरखम अहले हदीस में मैं आपका भाई मोहम्मद याकूब जामई ज़िला बलहारी दाई व मुबल्लिग कर्नाटक आपके सामने सहाबा इकराम और आज का मुसलमान इस उन्वान पर कुरान और हदीस की रोशनी में लपकुशाई करने के लिए खड़ा हूँ। कुरान मजीद की जो आयत मैंने आपके सामने पेश की वह सूरह बकरा की 137वीं आयत है। इस आयत में अल्लाह ताला कहता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही। ऐ मेरे बंदो, ऐ ईमान वालो, अगर तुम वैसे अमल करो, वैसे ईमान लाओ, उस रविश पर चलो जैसे मेरे सहाबा ने ईमान लाया, तो तुम हिदायत के रास्ते पर कायम रहोगे। वइन तवल्लौ फइन्नमा हुम फी शिकाक, अगर तुम इनके रास्ते से मुंह मोड़ोगे, सहाबा के मनहज को छोड़ दोगे, सहाबा के तरीक़े को छोड़ दोगे, अपनी कोई रास्ता इख्तियार कर लोगे, तो राह रास्त से भटक जाओगे, गुमराही के रास्ते पर तुम चले जाओगे। सहाबा इकराम का उठना बैठना, उनकी नमाज, उनका रोज़ा, उनका हज, उनका उम्रा, उनकी शादियाँ, उनकी ज़िंदगियाँ, उनके निकाह, उनके तलाक़, उनकी तिजारतें, उनके तमाम मामलात हमारे लिए आइडियल और नमूना है। क्यों? इसलिए कि नबी का फरमान है। सबसे पहले कुरान मजीद की आयत सूरह अहज़ाब की 21वीं आयत में अल्लाह कहता है, लखद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, तुम्हारे लिए ऐ मेरे बंदो, मेरे नबी की ज़िंदगी उसवा और नमूना है। हमारे नबी जन्नत में जाने वाली एक जमात जिसे ताइफ मंसूरा कहते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मेरी उम्मत में 73 फ़िरक़ों में 72 जहन्नम में, एक जन्नत में, जिसे ताइफ मंसूरा कहते हैं, फ़िरक़े नाजिया कहते हैं। वो एक जमात जो जन्नत में जाने वाली, जिसकी सिफत के बारे में नबी से पूछा गया तो नबी ने कहा, मा अना अलैहि व असहाबी अल्यौम, मैं और मेरे सहाबा जिस मनहज पर कायम हैं वो जन्नत में जाने वाली। नबी और नबी के सहाबा हमारे लिए आइडियल और नमूना। नबी के ज़माने में जैसा इस्लाम था, नबी और नबी के ज़माने में सहाबा इकराम ने जिसको नमूना, उसवा, दलील बनाकर इस्लाम पर अमल किए, उसी इस्लाम के ऊपर अमल करने वाले क़यामत की सुबह तक जन्नत में जाएंगे। नबी के ज़माने में कुरान था, हदीस थी, तीसरी कोई फ़िक़ा की किताब नहीं थी। नबी के ज़माने में अल्लाह तबारक व ताला था और अल्लाह के नबी थे इताअत के लिए। तीसरे कोई और नहीं थे जिनकी रविश पर चलकर हम इस्लाम सीख सकें, जन्नत में जा सकें। नबी के ज़माने में एक मस्जिद थी, अल्लाह का घर, जिसमें कोई मूर्तियां, कोई पिक्चर नहीं थे। सिर्फ जाते थे, इबादत करते थे, अल्लाह की लौट आते थे। नबी के ज़माने में कोई दरख्त, कोई मूर्ति, कोई दरगाह, कोई मज़ार, कोई जिंदा वली, कोई जिंदे पीरा नहीं थे जिनके सजदे किए जा सकें। अल्लाह, रसूल, कुरान, हदीस। मेरे भाइयों, इस इस्लाम को खालिस दीन हनीफा कहते हैं, मिल्लत इब्राहिमी कहते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के बताए हुए सिरात मुस्तकीम के रास्ते को बताते, और इस रास्ते से रविश इख्तियार छोड़ने वाले, सहाबा की नमाज छोड़कर अपने इमामों की नमाज, सहाबा का तरीक़ा छोड़कर अपने बुजुर्गों का तरीक़ा, नबी का तरीक़ा छोड़कर अपने मनमानी तरीक़े, मेरे भाइयों, राह रास्ते भटकने की अलामत। आज का मुसलमान और सहाबा, ये मेरा उन्वान है। सहाबा इकराम की ज़िंदगी, जैसा उनका ईमान, जैसा उनका अमल, जैसी उनकी इबादत, जैसा उनके इस्लाम के लिए जोश,
आज हमारे मुसलमानों के अंदर वो नहीं है। इबादत का मामला ले लो, रियाजत का मामला ले लो, जिंदगी के माशी मामला ले लो, किसी भी मामले में ले लो, सहाबाए किराम के जैसी जमात खयामत की सुबह तक उसवा और नमूना है तमाम इंसानों के लिए, तमाम जिन्नातों के लिए। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, हजरत अबू उबैदा बिन जर्रा रजी अल्लाह तआला अन्हु सुलह हुदैबिया के मौके पर कहते हैं, मैं मुल्क शाम गया, मुल्क रूम गया, सारी दुनिया में कई बड़े बड़े सल्तनतों को मैंने देखा, लेकिन सहाबाए किराम की जमात जैसी जमात सारी दुनिया में मैंने कहीं नहीं देखा। सहाबाए किराम जो जज्बा नबी के लिए रखते हैं, इस्लाम के लिए रखते हैं, जो जज्बा है कुर्बानी इस्लाम के लिए पेश करते हैं, ऐसी जमात मुल्क शाम के बादशाहों के खादिमों में भी मैंने नहीं देखा, मुल्क रूम के बादशाहों के खादिमों और उनके सिपाहियों में भी मैंने नहीं देखा। वो जमात जो मिसाली जमात थी, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक पूरी दुनिया के अंबिया अलैहिस्सलाम में किसी नबी को वो जमात अल्लाह ने नहीं दिया जो जमात हमारे नबी अलैहिस्सलाम को सहाबा और सहाबियात की शक्ल में दिया। जिंदगी के हर मोड़ पर, हर मामलात पर इनकी जिंदगी की सीरत हमारे ईमान को ताजा करने के लिए काफी है। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, इसीलिए अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की 137वीं आयत में कहा, फइन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही, अगर तुम वैसे ईमान लाओ जैसे वो सहाबा ईमान लाए, वैसे अमल करो जैसे उन सहाबा ने अमल किया, तो तुम्हारी जिंदगी राह रास्त पर है, सिराते मुस्तकीम पर है, कामयाबी के रास्ते पर है, अल्लाह के पास फलाह व बहबूदी पाने वाली जमात में तुम शामिल रहोगे। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, सहाबा किराम की इबादत का मामला हम लेते हैं। सबसे पहले सहाबा किराम के अंदर इबादत का जज्बा कैसा था, आज के मुसलमान के अंदर जज्बा कैसा है? मेरे भाइयों, सहाबा किराम की इबादत का मामला, जैसे जुमा में हमारी मस्जिदें भरती हैं, सहाबा के दौर में फजर की नमाज में ऐसी मस्जिदें भरती थीं। आज हमारी जमात, हमारी मुसलमानों की रविश ले लो, हर नमाज के बाद दूसरी जमात, दूसरी के बाद तीसरी जमात, तीसरी के बाद चौथी जमात, जोहर की नमाज असर में खजा, मगरिब की नमाज ईशा में खजा, फजर की नमाज जोहर में खजा, ऐसे हमें मुसलमाना। और हमारा दावा क्या, हम सहाबा के नक्श कदम पर चलने वाले? क्या सहाबा ऐसी जमातें करके नमाज पढ़ते थे? क्या सहाबा हमारी जैसे खजा नमाजें पढ़ते थे? क्या सहाबा हमारी तरह दिन में एक नमाज, दो नमाज, तीन नमाज पढ़कर दो दो तीन तीन नमाजें छोड़ते थे? कहां है जी हमारे अंदर वो इबादत, कहां है जी हमारे अंदर वो इबादत? नमाजों के अंदर पीछे, नमाजों के अंदर सुस्ती, जानबूझकर नमाजों का तर्क करना हमारे अंदर, जानते हो इसे क्या कहते हैं? निफाक की अलामत कहते हैं, निफाक मुनाफिकों की निशानी कहते हैं। हम अपने अंदर नमाजों को तर्क करके भी अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मोमिन कहते हैं, कैसे जब तुम मोमिन हो सकते हो? मेरा अल्लाह कुरान में कहता है, अकीमुस्सला वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, नमाजों को कायम करो, मुशरिकीन में से मत हो जाओ। नमाज कायम करने वाले मोमिन हैं, सहाबा की जमात हैं, नबी के नक्शे कदम पर चलने वाले हैं। अरे जान जाते वक्त भी नबी ने नमाज को नहीं छोड़ा। तुम्हारी जान सलामत, सेहत सलामत, जवानी सलामत, घरों में गाड़ियां सलामत, तब भी तुम नमाजें छोड़ते हो और अपने आप को मोमिनों के सफों में शामिल करना चाहते हो, कैसे जी तुम मोमिन बन सकते हो? माफ करना, मेरी हर बात कड़वी लगेगी आपको, क्योंकि आपके अंदर जो कमियां होंगी उसी के ऊपर मैं बयान कर रहा हूं आज, जो कमियां हमारे अंदर है। नबी अलैहिस्सलाम के जिस्म में जान है लेकिन ताकत नहीं नमाज अदा करने की। नबी कहते हैं, मुरु अबा बकर, अबू बकर, अबू बकर को आगे बढ़ाओ नमाज के लिए। अल्लाह के नबी कहते हैं, अस्सलात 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 कुर्रतु आईनी, मेरी आंखों की ठंडक है नमाज। या बिलाल अरहना बिस्सलात, ए बिलाल नमाज के जरिए हमारे सीने में ठंडक पहुंचाओ, हमारे दिल को सुकून पहुंचाओ। क्या नमाज का वक्त आ गया, क्या नमाज का वक्त आ गया? बार बार बेचैन नबी, नमाज का वक्त आ गया। अबू बकर आगे बढ़े, नबी जाना चाहते हैं, दो कंधों पे अली और अनस के कंधों पर हाथ डालकर नबी जा रहे हैं, लेकिन पैरों में चलने की ताकत नहीं, जमीन पे घसीटते हुए नबी जा रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तिदा अबू बकर कर रहे हैं, अबू बकर की इख्तिदा पूरे सहाबा कर रहे हैं, इतनी शौक। मेरे भाइयों, नबी का सहाबा का देखो,
दारुल अरखम, इस मस्जिद का नाम मस्जिद अरखम है ना, जानते हो ये मस्जिद अरखम किस नाम से मौसूम है? नबी अलैहिस्सलाम के सामने एक चबूतरा था जिसे सुफा कहते थे, वहां पर चंद गरीब सहाबा खरियों से आने वाले, देहात से आने वाले दीन हासिल करते थे, अपने गांव को छोड़कर मदीने में आकर रहकर इस्लाम सीखते थे। उन इस्लाम सीखने वाले गरीब सहाबा को खजूर के खोशे, आधे कच्चे आधे पक्के अधगदरे खजूर जिसे कहते हैं, लाकर मदीने के मस्जिद नबवी के दीवारों में खोशे लगा देते। वो खोशे खाना, पानी पीना, हदीस रसूल हासिल करना, नबी से इल्म हासिल करना। लेकिन इबादत का इतना शौक, अल्लाहु अकबर, इबादत में खड़े, नबी क़याम में खड़े, अल्लाहु अकबर बोलकर नबी रुकू में जा रहे, अस्हाबे सुफा के सहाबा रुकू में जाने के बजाय सजदे में गिर रहे। कहते थे मदीने के अंसार सहाबा, अरे ये कैसे बुद्धू हैं जी, इमाम रुकू में गया तो रुकू में जाना मालूम नहीं इनको, इमाम रुकू में गया तो सजदे में गिर पड़ रही ना। नबी कहते थे उनको तुमसे ज्यादा इस्लाम मालूम है, तुमसे ज्यादा नमाज का तरीका वो मुझसे सीखे हैं, उनको अच्छी तरह मालूम है इमाम रुकू करे तो रुकू करना, लेकिन जानते हो वो सजदे में नहीं, वो बेहोशी के आलम में नीचे गिर रहे हैं, क्योंकि सुबह से उनमें से कोई सहाबी खाना नहीं खाए, कल से किसी सहाबी को खाना नहीं मिला, भूखे प्यासे इल्म हासिल करने वाले लेकिन नमाज नहीं छोड़ने वाले, नमाज नहीं छोड़ने वाले, बेहोशी के आलम में गिर पड़ते थे सजदे में, बेहोशी के आलम में। इमाम रुकू करे तो रुकू करना मालूम है लेकिन उनके जिस्म में इतनी ताकत नहीं कि रुकू कर सके, सजदे में गिर पड़ते थे। असहाबे सुफा के सहाबा मक्के के अंदर दारुल अरखम नाम की एक जगह, जहां अभी नया नया इस्लाम शमों की तरह जुल्मतों की तारीकियों को मिटा रहा है दुनिया में, दुनिया में किरणों की तरह तौहीद की किरणें उभर रही है मक्के के अंदर, दारुल अरखम में गरीब सहाबा, मजबूर सहाबा छुप छुप कर नमाजें पढ़ते थे, कभी नमाज उन्होंने नहीं छोड़ा जब से अल्लाह तक के नबी ने उनको नमाज के बारे में बताया, नमाज नहीं छोड़ा। नबी को सहाबा को मारते थे, तौहीद की दावत पर मारते थे, रास्ते में कांटे बिछाते थे, तशहुद के आलम में गर्दन में चादर मरोड़कर फांसी का फंदा डालकर मरोड़ देते थे, तशहुद सजदे की हालत में गोबर की ओझड़ी, गोबर की बोटी लाकर उनके पीठ पर रख देते थे, तब भी उन्होंने कभी नमाज नहीं छोड़ा। हमको क्या हो गया जी, अरे घरों में आराम से एसी लगा लेकर बैठते हैं हम लोग, एक गाड़ी को किक मारे तो गाड़ी लेकर आती मस्जिद को, कार की की डाले तो कार लेकर आती मस्जिद को, घरों में गाड़ियां हैं, घरों में कार है, बदन में ताकत है, अकल है, ईमान की सलामती मौजूद है, सारी सहूलतें रखकर भी हम नमाज नहीं पढ़ते ना जी। उस जमाने में नमाज पढ़े तो मारते थे सहाबा को, अरे खून के फवारे लेकर भी नमाज अदा करने वाले सहाबा, और हम मुसलमान, अल्लाह अकबर, सारे जिस्म में सेहत और आफियत लेकर भी नमाज अदा नहीं करने वाले, कौन मारता हम ना मस्जिद को आए तो बोलो, कौन मारता? क्या यहां पर खौफ का आलम है हमारे लिए? मक्के मदीने में खौफ, क्या मक्के में खौफ के आलम में भी सहाबा ने इस्लाम को नहीं छोड़ा, नमाजों को नहीं छोड़ा, मदीने में अमन मिला इनको, मक्के में खौफ की हालत में नमाजें नहीं छोड़े। हम लोग अमन सुकून हिंदुस्तान में रहते हैं, सेकुलरिज्म है यहाँ, हर इंसान को अपने धर्म पर अपने मजहब पर चलने की पूरी आजादी, पूरी इख्तियारी, अजान की आवाज सुनकर मस्जिद को आओ, कौन रोकने वाला तुमको? आराम से फैनों के नीचे, नरम ये खालिनों के ऊपर, एसीओ के हालों में इत्मीनान से वजू करके नमाज पढ़ने से कौन जी रोकने वाला? फिर भी हम नमाज नहीं पढ़ते, अल्लाहु अकबर। सहाबा इकराम अपनी जान कुर्बान कर डाले जी इस्लाम के लिए, फजर की नमाज के वक्त अस्सलातु खैरुम मिनन नौम की आवाज सुनकर नींद कुर्बान नहीं करते हम लोग, अल्लाहु अकबर। हम क्या जी इस्लाम के लिए कुर्बानी देंगे? हम कौन से इस्लाम पर चल रहे हैं जी? माफ करना मेरे भाइयों, मेरी बातें उन्हीं भाइयों को चोट लगेंगी जो उनके अंदर खामियां होंगी, चोट लगे कोई मजाखा नहीं, अपने अंदर सुधार पैदा कर लो, अभी तुम्हारी जिंदगी में सांसें बाकी हैं, तुम्हारे जिस्म में सांस बाकी है, तब तक इबादत करने का चांस बाकी है। जैसे ही मलकल मौत आकर सांस रूह कब्ज करेगा, अल्लाह की कसम तुम कयामत के मैदान में खड़े होकर कहोगे रब्बे जुलजलाली वल इकराम के सामने, रब्बना अबसरना व समिअना फरजअना नअमल सालिहा इन्ना मूकिनून,
मेरे अल्लाह मैंने अब देख लिया, मैंने सुन लिया, मुझे अब यकीन हो गया, मुझे दुनिया में भेज, नमाजें पढ़ के आऊंगा, आमले सालिहा करके आऊंगा, कसम मेरे अल्लाह की। आपको दुनिया में भेजना तो दूर की बात, तुम्हारे पैरों के उंगलियों में जुम्बिश भी लाने की अल्लाह इजाजत नहीं देगा तुमको। आज मोहलत ही मोहलत है, नमाजों को अदा कर लो, नमाजों की पाबंदी कर लो, रब को राजी कर लो, रब को नाराज करने वाले आमाल मत करो, अगर कर चुके हो तो सच्ची तौबा करके अपनी जिंदगी को सुधार लो। आज का हमारा नौजवान अल्लाह अकबर यहूदियों की रविश पर चलने वाला, नसरानियों की रविश पर चलने वाला, उनके कपड़े देखो यहूदियों के, उनके आमाल देखो यहूदियों के। अल्लाह अकबर, पहले इबादत तो बराबर कर लो, अपने अंदर इबादत तो सुधार लो। अल्लाह ताला सूरह अनकबूत की 45वीं आयत में कहता है, 45 मतलब 45, 45वीं आयत में अल्लाह कहता है सूरह अनकबूत की, इन्नस सलात तनहा अनिल फहशाई वल मुनकर, बेशक तुम्हारी नमाज तुम्हारी जिंदगी की तमाम बेहयाइयों से तुम्हें रोकेगी। हमारा नौजवान एक नंबर का बेहया बन गया, टिकटॉक पर फिल्मों के गानों पर मुजरे बना बना कर डालता, डायलॉग बना कर डालता, लड़कियों को मायल करने वाले इश्क आशिके के गाने अशार बोल कर डालता, टिकटॉक का मुजरा बना पड़ा है आज का नौजवान। अल्लाह का खौफ पैदा करो मेरे भाइयों, अल्लाह का खौफ पैदा करो। क्या करना मोल साहब, बीमारी लग गई वैसी, छोड़ना चाहतू छोड़ने नहीं हो रहा, कहीं को नहीं छोड़ने हो रहा, बुरों की सोहबत इख्तियार किया इसीलिए बुरी आदत आ गए, नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करता नेक बनता। हाँ, तुम्हारे अंदर जितनी खराबियां हैं, जितनी बुराइयां हैं, जितनी बेहयाइयां हैं, मेरे अल्लाह का वादा है जी, मेरे अल्लाह का वादा है जी, नमाजों की पाबंदी करो, बेशक अल्लाह की यह इबादत तुम्हारी जिंदगी के बेहयाई कामों से तुम्हें रोक लेगी, तुम्हारी बदकारियों से तुम्हें बचा लेगी। नमाज ढंग से नहीं पढ़ते, अल्लाह की इबादत ढंग से नहीं करते, अरे अल्लाह का जी खुश होगा जब बेनमाजियों से, क्या अल्लाह राजी होगा बेनमाजियों से, क्या अल्लाह खुश होगा? पहले नमाज ढंग से पढ़ो, नमाज की पाबंदी करो, वक्त वक्त पर नमाज अदा करो, अल्लाह को राजी कर लो। अल्लाह का वादा कभी गलत नहीं हो सकता। ये नमाज तुम्हारे मुजरे से, तुम्हारे टिकटॉक से, तुम्हारे पबजी गेमों से, तुम्हारे इश्क आशिकी के लफड़ों से, तुम्हारे इंटरनेट के फेसबुक और ये व्हाट्सएप के लड़कियों से चैटिंग और दोस्ती के बेहयाइयों से बेशक ये नमाज रोकेगी, बेशक रोकेगी। पहले नमाज की पाबंदी ढंग से करो। तुम क्या समझते हो, हे अल्लाह माफ करे ले भाई, हे माफ करता ले भाई, कैसा जी माफ करता। अल्लाह के नबी कहते खड़े होकर नमाज पढ़ने नहीं आता, बैठ कर पढ़ ले, अल्लाह ने इजाजत दिया। अगर बैठ कर भी पढ़ने नहीं आता, लेट कर पढ़ ले, लेट कर भी अगर तेरे हाथ पैर नहीं हल रहे हैं तो आंखों के इशारे से नमाज पढ़ ले। इतनी सहूलत है क्या जी? कोसे तो धर्म में, कोसे तो मजहब में है क्या जी? मजहब इस्लाम सबसे आसान मजहब, मजहब इस्लाम पूरी दुनिया का सबसे प्यारा मजहब, मजहब इस्लाम अमन शांति, अमन और सुकून, और पूरी दुनिया की इंसानियत का दर्ज देने वाला सबसे बेमिसाल बाकमाल मजहब। इस मजहब के अंदर इतनी सहूलतें हैं, नमाज पढ़ो जी, आराम से पढ़ो जी, बैठ कर पढ़ो जी, लेट कर पढ़ो जी, वक्त वक्त पर पढ़ो जी। नहीं, पानी छीने नहीं होता, जख्म कच्चा हो जाता, ठंडा पानी छिए तो बुखार बढ़ जाता। तयम्मुम करो बोल रहा अल्लाह, तयम्मुम कर मेरे बंदे बोल रहा, तयम्मुम करके नमाज अदा कर। अगर तू गांव में है, अगर तेरे शहर में है, जोहर असर ईशा चार रकात पड़ेगा। अगर तू सफर में है, इन चार रकातों को दो रकात बना दूंगा, तमाम सुन्नतें माफ करूंगा सिवाय फजर की दो रकात सुन्नत और ईशा की वितर के अलावा, सारी सुन्नतें माफ। 12 रकात सुन्नत मौकिदा है, 10 रकात सुन्नतें माफ, 10 रकात सुन्नतें माफ। सुबह की दो रकात कायम है, 10 रकात सुन्नतें माफ। चार रकात की नमाजों को जहर असर ईशा को दो रकात में अल्लाह तब्दील कर दिया खसर करके, इतनी सहूलत। अगर मैदान जंग में है, अल्लाह ताला का तो भी नमाज माफ करना रहता तो मैदान जंग में माफ करता था, मैदान जंग में माफ करता था, लेकिन यहां भी अल्लाह माफ नहीं करया। अल्लाह बोलिया अगर तुम शहर में रहोगे चार रकात पढ़ोगे, सफर में जाओगे दो रकात पढ़ोगे, मैदान जंग कारजार मैदान में खड़ोगे एक रकात तुम्हें पढ़नी पड़ेगी अल्लाह को राजी करने के लिए, तुम्हारे लिए कहीं की भी जगह किसी भी जगह नमाज तुम्हारे लिए माफ नहीं है। मैदान जंग में एक रकात तुम्हें पैदा करना है, एक रकात। इमाम पढ़ाएगा दो रकात, मुक्तदी अदा करेंगे एक रकात, अल्लाह को खुश करने के लिए वहां एक रकात पढ़ना ही पढ़ना है। पता नहीं इख्याम की हालत में, रुकू की हालत में, तशहुद की हालत में कौन सा तीर आकर सीने में लग जाए, कौन दुश्मन आकर गर्दन उड़ा जाए। अरे खुशनसीब भी मौत जी है, शहादत की मौत, नमाज की हालत में मौत, कितनी बड़ी खुशनसीब। अल्लाह वहां भी माफ नहीं करया।
तुम्हारे मैदान में, तुम्हारे घरों में, तुम्हारे बिल्डिंगों में, तुम्हारे दुकानों में, तुम्हारे नरम गरम बिस्तरों में, क्या अल्लाह नमाज माफ करता? बदन में सेहत है, भरी जवानी है, घरों में गाड़ियां हैं, सारा वक्त ही वक्त है, फिर भी नमाज को नहीं आते? पहले इबादत ढंग से कर लो, इबादत करे तो मुसलमानों में सहाबा की लिस्ट में खड़ोगे कयामत के दिन, नमाज नहीं अदा करोगे तो मुनाफिकों की लिस्ट में खड़ोगे। मेरे दीन और इस्लामी भाइयों, ये हुआ इबादत। अब आइए मामिलात, मामिलात के मामले में हमारे नौजवानों की जिंदगी देख लें, सहाबा की जिंदगी के मुकाबले में हमारे नौजवानों की जिंदगी। जिनाकारी में सबसे आगे है हमारा नौजवान। जिना मतलब क्या समझता है इन्हें? एक मर्द एक औरत सेक्स करे तो जिना नहीं। अल्लाह के नबी कहते हैं العينان يزنيان واليدان يزنيان والرجلين يزنيان, इंसान की दो आंखें जिना करती हैं, दो हाथ जिना करते हैं, दो पैर उसके जिना करते हैं। आंखों का जिना ब्लू फिल्में देखना, गैर महरूमों को घूर घूर के देखना, और गैर औरतों को शहवत की निगाह से, गंदी निगाह से देखना, पहली निगाह माफ, दूसरी निगाह की पकड़ है अल्लाह के दरबार में, मर्द के लिए भी औरत के लिए भी। पहली निगाह माफ, इत्तेफाक से पड़ गई माफ, लेकिन दूसरी बार शहवत की निगाह से चाहे औरत मर्द को या मर्द औरत को देखेगी, अल्लाह पकड़ेगा, अल्लाह पकड़ेगा। आंखों का जिना, गंदी चीजों का देखना, गंदी निगाहों से देखना, आंखों का जिना, गैर महरिमों को छूना, हाथों का जिना, जिना के लिए पार्कों के जानिब, क्लबों के जानिब, हिलार्जों की जानिब, या औरतों से अय्याशी करने की जानिब चलकर जाना, पैरों का जिना। अल्लाह बोलता ये छोटे छोटे चीजों की तू हिफाजत कर ले, बड़े जिना से मैं तुझे तेरी हिफाजत करता हूं, बोलता अल्लाह। ये छोटे छोटे हाथ आंख पैर, इन चीजों की तू हिफाजत कर ले, बड़े जिना से मैं तुझे बचा लेता हूं, बोलता अल्लाह। सूरह नूर 31-32 आयत, 31-32 सूरह नूर की आयत, अल्लाह कहता है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम कुल लिल मुमिनीना यखुज़ु मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ु फुरूजहुम ज़ालिका अज़का लहुम इन्नल्लाह ख़बीरुन बिमा यस्नऊन। मोमिनों से कह दो, मोमिन मर्दों से कह दो, अपनी निगाहें नीचे रखे, अगर वो निगाह नीचे करेंगे तो हम उनके शर्मगाह की हिफाजत करेंगे, ये बेहतर है उनके लिए। अल्लाह वो सब जानता है जो कुछ के ये लोग करते हैं। ऐ ईमान वालो, खुल्लिल मुमिनीना, ऐ ईमान वालो, बोलता तो काफी था अल्लाह ताला, लेकिन अल्लाह ने अगली आयत में खुल्लिल मुमिनाती यग़ज़ुज़ना मिन अबसारिहिन्ना, कह दो मेरे नबी अपनी उम्मत से, मेरे बंदों से, कि अपनी उम्मत की औरतों से, मेरी बंदियों से कह दो कि वो भी अपनी निगाहें नीचे रखे, हम उनके आबरू की भी हिफाजत करेंगे। मोमिनों में मर्द भी थे, औरतें भी थी, मुखन्नस भी थे, सब आ गए थे, लेकिन अल्लाह स्पेशली नेक्स्ट आयत में औरतों के बारे में बोल रहा, खाली मर्द बने किस नमे निगाह नीचे रखना, सो औरतें नखाबा डालने को घूरे सरगा नहीं, औरतें भी अपनी निगाहें नीचे रखेंगी, शहवत की निगाह से किसी को नहीं देखेंगी। अगर औरत अपनी निगाहों की हिफाजत करेगी, हम इनकी शर्मगाह की हिफाजत करेंगे। पहले निगाह दो चार होगी तो बड़ा जिना, सब जिना, मुंह काला होना, शादी से पहले बच्चा होना, सब पैदा हो जाता। अगर निगाहों की हिफाजत होगी, सारे आबरू की हिफाजत अल्लाह करता। जिना का दरवाजा ओपन करने की चीज ये निगाह है, बड़े जिना का दरवाजा। अल्लाह ने क्या कहा अपने बंदे बंदियों से, इंसानों जिन्नातों से, मेरे बंदो, ऐ मेरी बंदियो, ऐ इंसानो, ऐ जिन्नातो, दो होठों के बीच में की जबान, दो रानों के बीच में की शर्मगाह की जमानत तुम मुझे दो। ऐ अल्लाह हम इसे हलाल तरीके से इस्तेमाल करेंगे, नाजायज इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऐ अल्लाह हम जायज तरीके से इस्तेमाल करेंगे, नाजायज इसे इस्तेमाल नहीं करेंगे। तेरी जबान, तेरी शर्मगाह की जमानत तुम मुझे दे। ऐ जिन्ना तो, ऐ इंसानो, जन्नत की जमानत मैं तुम्हें दूंगा, बोलता अल्लाह ताला। जिना छोड़ने नहीं हमारे नौजवान को। सहाबा की जिंदगी देखो जी, सहाबा की जिंदगी देखो जी। एक सहाबी हैं जिनका नाम है मरसद बिन अबी मरसद, बुखारी की रिवायत, इस्लाम कबूल करे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम को बोले, गुलामों को छुड़ाने का हुनर रखता हूं मैं, मक्के को जाओ, सहाबा कैदी हैं, कैदियों को छुड़ा लाओ। गए, रात के अंधेरे में छुड़ा रहे हैं, एक औरत से मुलाकात हो गई। कौन सी औरत? जानिया औरत, इनाख उसका नाम है। बुखारी की रिवायत में उसका नाम इनाख बताया गया, ऐन नून अलिफ काफ, इनाख। इनाख से उनकी मुलाकात हो गई। वो देखती है, इनाख पहचान जाती है कि तुम मरसद हो ना। हाँ मैं मरसद हूँ। इतने दिन से कहाँ गए थे? इस्लाम लाने से पहले इनका उनका गलत रिलेशनशिप था, क्योंकि वो तो जानिया औरत है, हर किसी से जिना करने वाली। अब जैसे ही देखी, कहती है ऐ मरसद चलो, ख्वाहिशें पूरी करती हैं।
हम अपनी तमन्नाएं पूरे करते हैं, जिना करते हैं, ख्वाहिश पूरी करते हैं। मरसद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जवाब क्या था? वो कहते हैं, कसम मेरे अल्लाह की, ये हाथ जिना को टच भी नहीं कर सकेंगे। जिन हाथों ने मेरे नबी के हाथ में हाथ रखकर बैत किया है, अरे अल्लाह के नबी, आज के बाद इस्लाम कबूल करने के बाद मैं कभी जिना नहीं करूंगा, चोरी नहीं करूंगा, अरे अल्लाह के नबी शराब नहीं पीऊंगा, सूद नहीं खाऊंगा, अरे अल्लाह के नबी कत्ल नहीं करूंगा, शिर्क नहीं करूंगा। मेरे हाथ मेरे नबी के मुतहर के हाथ में रखकर, नबी मुतहर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में रखकर मैंने बैत किया है। जिन हाथों ने नबी मुकद्दस रहमतुल्लिल आलमीन के हाथों को छू लिया, कसम अल्लाह की, वो हाथ अब जिना को नहीं छू सकते। जिना करना तो दूर की बात, मेरा छीना भी तेरे लिए हराम, टच भी नहीं करूंगा तुझे। बोले अल्लाह अकबर, क्या ईमान, क्या जोश, क्या जवानी, क्या जज्बा उनका। अल्लाह अकबर, इन आंख को आया गुस्सा, अगर तुम नहीं मानोगे चिल्ला कर चीख कर तमाम लोगों को जमा करूंगी, तुमको पकड़ा कर कैद में डाला दूंगी। अरे क्या करती, कर ले, मैं जिना भी नहीं करूंगा, टच भी नहीं करूंगा, तेरे करीब भी नहीं आऊंगा। अरे लोगों, तुम्हारे कैदियों को छुड़ाने वाला आ गया, पकड़ो इसे, पकड़ो इसे। खैर भाग कर गए, एक दीवार के नीचे छुप गए। लोग आए इधर उधर, तलाशे नहीं पकड़ सके। रात में उसी दीवार के नीचे बारिश निकलने वाले सुराख से घुसे, कैदियों को साहबा को छुड़ाए, नबी के दरबार में लेकर आए। बोले अल्लाह के नबी, मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ, इनाख मेरी पुरानी महबूबा मिली थी, मैंने मेरी माशूखा मेरी महबूबा को टच भी नहीं किया, मेरे दिल में अल्लाह का डर ऐसा था, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे दिल में उसकी मोहब्बत है। अरे अल्लाह के नबी, आप इजाजत दीजिए, इनाख को बुला ले, शादी कर लेते हूँ। बोले कौन? मरसद रज़ी अल्लाह तआला नबी से इजाजत पूछ रहे, अगर आप हाँ कहेंगे तो मैं इनाख को बुला लाऊंगा, शादी कर लूंगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद की 2-3 नंबर की आयत उतार दिया, सूरह नूर की 2-3 नंबर आयत अल्लाह नाजिल कर दिया और ये बता दिया, ऐ मेरे नबी बता दीजिए मोमिनों से, अपने बंद, अपनी उम्मतों से, मेरे बंदों से, कि वला तनकिहुल मुशरिकाती, कोई मुशरिका औरत किसी मोमिन मर्द से निकाह नहीं कर सकती। मुशरिका औरत से एक काफिर मर्द या मुशरिक मर्द ही निकाह कर सकता है, काफिर और मुशरिक या जानी मर्द ही निकाह कर सकता है। और किसी मुशरिक मर्द से एक जानिया औरत, मुशरिका औरत ही शादी कर सकती है। हुर्रिमा ज़ालिका अलल मुमिनीन, मोमिनों पर अल्लाह ये रिश्ता हराम कर दिया, किसी जानिया से शादी करना जायज नहीं। ये सुनना था, दिल से दिमाग से सब निकाल को सरदा ले, इनाक को मेरे लायक ही नहीं, अल्लाह जब हराम कर डाले मैं कोई कुछ का ख्याल रखना, निकाल को फेंक डाले, दिल दिमाग से निकाल डाले, इनाक का ख्याल निकाल डाले। मरसद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आज का हमारा नौजवान अम्मा का नहीं बोलता, अम्मा मेरी कॉलेज की गर्लफ्रेंड में शादी करा तू सच कर, तू नहीं कर तो जहर पीक मर को जा, तू देख, डराता माँ बाप को, अम्मा मेरी गर्लफ्रेंड है, उन्हें क्या काफिर है कि हिंदू है कि कौन से धर्म के है कि मालूम नहीं, मेरा दिल आ गया उसके ऊपर, उन्हें इस्लाम कबूल कर रहे, मैं शादी करा तू उसके साथ ही, नहीं कहते फांसी डाले मर तू, पटरा गिर को मर तू, धमकी नौजवान की। नहीं बेटे, तेरा मजहब कौन सा बेटे, उसका मजहब कौन सा बेटे, ऐसा करना बेटे, वो इस्लाम लव में कौन सा भी मजहब नहीं, इस्लाम इश्को आशिकी का कोई धर्म नहीं होता, मैं उस मेरी गर्लफ्रेंड के लिए दुनिया छोड़ रहा हूं तो इस्लाम छोड़ रहा हूं तो अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह मिन ज़ालिक। ऐसा ईमान क्या जी तुम्हारा, ऐसा इस्लाम क्या जी, ईमान को मजबूत रखो जी, ईमान को मजबूत रखो जी। उन्हें गई तो दूसरी आती, दूसरी गई तो तीसरी आती, तीसरी तलाक लग गई चौथी आती, एक शादी क्या चार शादियां कर सकती, चार चार औरतें तुम्हारी बीवियां बन सकती, लेकिन इस्लाम एक मर्तबा तुम्हारे दिल से गया, अल्लाह की जन्नत तुम्हारे हाथ से गए, सरकार जहन्नम में मोल लेती क्या जी, इतना कमजोर हो गया क्या जी तुम्हारा ईमान, ईमान को मजबूत करो जी, अपने इस्लाम को मजबूत करो जी। अल्लाह अकबर, एक लड़की के वास्ते, एक जिना के वास्ते सब छोड़ दी तुम्हें, अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, एक सहाबी आते हैं अल्लाह के नबी से, कहते हैं अल्लाह के नबी जिना करना चाहता हूं इजाजत दीजिए। अल्लाह के नबी बोलते हैं, तेरी अम्मा, तेरी भान, तेरी बेटी, तेरी फुप्पू, तेरी खाला, तेरी भांजी, तेरी भतीजी से कौन तो जिना करा तू छोड़ता क्या, बाप पूछे। अरे अल्लाह के नबी, मेरी माँ, मेरी बेटी, मेरी बहन, कत्तर को टुकड़े टुकड़े कर डाल तू उसके, मेरी मुहरिम औरतों को कोई छिया तो जिना करा तो काट को रख डाल तू उसे। अल्लाह के नबी बोले, दुनिया के सारे लोग ऐसा करती सो, और तू इस्लाम लाने के बाद भी जिना करने की इजाजत मांग रहा। सुन, अगर तू इस्लाम लाने के बाद भी जिस किसी औरत के साथ तू जिना करेगा, भला वो भी तो किसी की मां होगी,
वो भी तो किसी की बेटी होगी, वो भी तो किसी की बहन होगी, वो भी तो किसी की भांजी या भतीजी होगी। अरे अल्लाह के बंदे, अगर कोई तेरी माँ बेटी बहन के साथ जिना करे तो तू उसे काट के टुकड़े टुकड़े कर दे, और तू किसी की माँ बेटी बहन के साथ जिना करे तो भला तुझे दुनिया कैसे छोड़े। ये सुनना था, शर्म से सर नीचे हो गया, आंखों से आंसू झड़ने लगे। उस सहाबी रसूल के जबान से निकला, अरे अल्लाह के नबी, कसम उस जात की जिसने नबी बरहक बनाकर आपको भेजा, मुझे अब समझ में आया जिना कितनी घटिया चीज करने का, अब समझ में आया है। मेरे लिए दुआ कीजिए, अल्लाह मुझे जिना से बचा ले, मैं जिना के करीब भी नहीं भटकूंगा, कभी नहीं जाऊंगा। अल्लाह के नबी उनके सीने पर हाथ रखकर 3 मरतबा ये दुआ पढ़े। मुस्नद अहमद की हदीस है, اللهم طهر قلبي واحسن فرجي وغذي بصري, अल्लाह इस आदमी के दिल को पाक कर दे, इसके निगाहों को नीचे कर दे, इसकी शर्मगाह की हिफाजत कर दे। वो सहाबी रसूल अपने बुढ़ापे में बोलती, जब से मेरे सीने पर हाथ रखकर ये नबी दुआ पढ़े, मेरी पूरी जिंदगी में जिना करना तो दूर की बात, जिना का ख्याल भी मेरे दिल में कभी पैदा नहीं हुआ। जिना से बचने की दुआएं, اللهم طهر قلبي واحسن فرجي وغذي بصري, ऐ अल्लाह मेरे दिल को पाक कर दे, मेरी निगाह को नीचे कर दे, मेरी आबरू की हिफाजत कर दे। नौजवानों को भी चाहिए, बहनों को भी चाहिए, भाइयों को भी चाहिए कि ये पढ़े और अपनी जवानी की हिफाजत करें। हमारे नौजवान स्टाइला मारने में पड़ी, कौन सा भी फिल्म रिलीज हुआ वैसे कपड़े पहनेंगे, कौन सा हीरो पॉपुलर हुआ वैसी कटिंग रखेंगे। क्यों भाई, उसके नक्श कदम पर चल रही जन्नत में ले जाता क्या उन्हें? वो फिल्म का लौंडा, वो फिल्म में काम करने वाला वो आदमी आपको जन्नत में ले जाता क्या? अल्लाह बोल रहा, मेरे नबी की सीरत, मेरे सहाबा की सीरत को आइडियल बना, जन्नत में तू जाएगा। आज का नौजवान किसी आइडियल बना रहा? फिल्म के हीरो को, क्रिकेट खेलने वालों को, IPL के क्रिकेटरों को, कबड्डी खेलने वाले नौजवानों को, या रेसलर में फाइटिंग लड़ने वालों को अपना नमूना बना रहा। उसकी जैसी कटिंग इसकी वैसी कटिंग, उसके जैसे कपड़े इसके वैसे कपड़े। अस्तग़फिरुल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, मन तशब्बह बिक़ौमिन फ़हुवा मिन्हुम, रवाहु अबू दाऊद। अल्लाह के नबी ने कहा, अगर तुम जिस कौम की कॉपी करोगे, जिसकी मुशाबिहत करोगे, उसी के साथ कल क़यामत के दिन तुम जगाए जाओगे, उसी के साथ जगाए जाओगे। एक सहाबी आए, कहने लगे, मता तक़ूम अस्सा या रसूलुल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी, क़यामत कब आएगी बताइए। साहबी अल्लाह के नबी ने पूछा, तुमने क्या तैयारी की है कयामत के लिए, क्या तैयारी है तुम्हारे पास कयामत के लिए, जो कयामत का सवाल करने आए हो? वो साहबी कहते, अरे अल्लाह के नबी, मैं मोहब्बत करता हूं अल्लाह से, मैं मोहब्बत करता हूं अल्लाह के रसूल से, मेरे जान से भी ज्यादा मैं अल्लाह और उसके रसूल को चाहता हूं, मेरी जान से भी ज्यादा मैं अजीज अल्लाह और उसके रसूल को रखता हूं। अल्लाह के नबी ने कहा, क़यामत के दिन हर इंसान अपने मोहब्बत करने वाले के साथ रहेगा, ये तेरी मोहब्बत काफ़ी है तुझे जन्नत दिलाने के लिए, ये तेरी मोहब्बत काफ़ी है तुझे जन्नत में ले जाने के लिए। मोहब्बत अल्लाह से करो जी, मोहब्बत अल्लाह के रसूल से करो जी। ये फिल्म में काम करने वाले लौंडे लौंडियों से क्या मोहब्बत करती जी? अरे जहन्नम में जाने का नमूना पेश करती ना, इनके जैसे कपड़े, इनके जैसी हेयर स्टाइल, यहाँ नीचे गुड़गे के पास पैंट फट लग गई क्या? 21st सेंचुरी का मॉडर्न जमाना, ये मॉडर्न कपड़े वो, यहाँ आगे फटको गया, पीछे फटको गया, नीचे फटको गया क्या भाई? ये फटे सो कपड़े, फैशन कपड़े वो, अस्तग़फिरुल्लाह, क्या सुड़गाड़ फैशन है कि इस्लाम तुमको ऐसे कपड़े पहनने की इजाजत नहीं देता। मस्जिद को आया, कपड़े छोटे हो गए, ऊपर का ऊपर हो गया, नीचे का नीचे हो गया, सजदा करा तो आधे आधी शर्मगाह नजर आती, पीछे की हजरत की, ऐसे कपड़े क्या भाई? फैशन, मॉडर्न। एक सहाबी रसूल, एक सहाबी रसूल अल्लाह के नबी के जमाने में है, उनका नाम क्या? खुरैम अल असदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, एक सहाबी रसूल। उन्होंने यहां तक नीचे गर्दन तक उनकी हेयर स्टाइल, बड़े लंबे बाल रखते थे उन्होंने, और उनका कपड़ा टखने से नीचे लटकता था। नबी फेस टू फेस डायरेक्ट भी नहीं बोले उनको, दूसरे सहाबा के जबान से उनको बोलने लगाए, उनकी तारीफ करे, खुरैम अल असदी, माशाल्लाह क्या बेहतरीन इंसान है, क्या बेहतरीन आदमी है, उनका ईमान, उनका अखलाक बहुत अच्छा है, काश उनके अंदर दो चीज़ें नहीं रहते उन्होंने और अच्छे होते। दो चीज़ों की कमी है खुरैम अल असदी में, वो दो चीज़ों की कमी दूर होती तो खुरैम अल असदी लाजवाब हो जाते, बेहतरीन इंसान हो जाते। वो दो चीज़ों की कमी है, क्या है? लंबे बाल रखते हैं खुरैम अल असदी, उनको चाहिए छोटे बाल रखें, गिरदा कटिंग की जैसे छोटे बाल रखें। दूसरी कमी क्या? अपने कपड़े टखने से नीचे लटक रहे हैं, खुरैम अल असदी के कपड़े अगर टखने से ऊपर हो जाएं, क्या बेहतरीन इंसान है। नबी ने किसी और के सामने कहा, वो सहाबी जाकर
हजरत खुरैम अलअसदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सामने ये बात पेश करते हैं। जैसे ही ये बात सुनते हैं फौरन वो अपने कपड़े को टखने से ऊपर कर लेते हैं और अपने बालों को गिरदा कटिंग कर लेते हैं। कहते हैं मेरी जिंदगी में मैंने कभी लंबे बाल नहीं रखे, मेरी पूरी जिंदगी में मैंने कभी टखने से नीचे कपड़ा नहीं पहना। इसे कहते हैं इताअत का जज्बा। आज हदीस रसूल हमारे नौजवान के सामने पेश किया जाता है, नबी ऐसा करे, सहाबा ऐसा करे, नबी का हुक्म ऐसा है, सहाबा का अमल ऐसा है। कान पर जू भी नहीं रखती हमारे नौजवान के, कान पर जू भी नहीं रखती। करे करे रंगा, अरे उनके जैसा तुम्हें करो जी जन्नत में जाती। फइन आमिनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ, अगर तुम वैसे चलोगे जैसे सहाबा चले तो हिदायत पे रहोगे। कटे फटे कटिंगा कर ले को, जुट के सर की कटिंग रख ले को, आजू बाजू मुंडा लेता, ऊपर कहने का बिंडा रख ले, सगा रख ले जाता, आजू बाजू हांडा, ऊपर चारे का बिंडा, उसका नाम मैं रखी हूं, पता नहीं दुनिया उसे क्या हेयर स्टाइल बोलती की, आजू बाजू पूरा छिल लेता, ऐसा लगता अब सिर पर बालांच नहीं करना, ऊपर कहने का पूरे 4800 बाला, वो डुकुर के पीठ के ऊपर बाला इंटलग रहते नहीं, वैसा रख ले फिरता और बोलता मेरा स्टाइल ये। अस्तग़फिरुल्लाह, नबी मना करे ऐसे कटिंगों से, नबी मना करे ऐसे चीजों से। मेरे साहब, मेरे नौजवान साथियों, जिंदगी ऐसे गुजारो, तुम्हारी जिंदगी से लड़कियां खुश नहीं होना, महल्ले के तुम्हारे दोस्त खुश नहीं होना, तुम्हारी जिंदगी से मेरा अल्लाह खुश होना, मेरा अल्लाह राजी होना। अल्लाह को राजी करे जैसी जिंदगी काटो जी। आज की जवानी बहुत जल्द बुढ़ापे में बदल जाती, मत सोचो कि ये हमारी जवानी हमारे पास हमेशा रहेगी, ये जवानी बहुत जल्द कमजोर बुढ़ापे की शक्ल से बदल जाएगी तुम्हारी। जब तक जवानी है अल्लाह को राजी कर, अल्लाह को राजी करो। अगर तुमसे जिना हो चुका है तौबा करो, तौबा सच्चे दिल से करो, अल्लाह माफ करता। गामिदिया नाम की एक सहाबिया आती है नबी के दरबार में, कहती है ताहिर नहीं या रसूलल्लाह, अल्लाह के नबी मुझे पाक कीजिए। नबी बोलती जाओ जी दुआ कर लो, तौबा करो, अल्लाह माफ करता। नहीं नहीं मेरे से बड़ा गुनाह हुआ, माफ कर रहे, मुझे पाक कीजिए, मर्द औरत के बीच में जो गुनाह होता ना वो गुनाह हुआ मेरे, मुझे माफ कीजिए। अल्लाह के नबी बोले पैदाइश के बाद आओ, डिलीवरी के बाद आओ, बच्चा लेकर आए। फिर नबी बोले बच्चा दूध पीने की मुद्दत छोड़कर रोटी खाने के काबिल, तब आओ, तब आई। नबी बोले मदीने के गलियों के बाहर ले जाकर जमीन में आधा गाड़ कर पत्थरों से उस वक्त तक मारो जब तक इसकी जान ना चली जाए, मर गई बिचारी। अल्लाह के नबी बोले लाओ इसको, मैं नमाज जनाजा पढ़ा तू। उमर बिन खत्ताब हाथ पकड़ लिए, बोले अल्लाह के नबी आप जैसा नबी है मुकद्दस, एक जानी औरत की नमाज जनाजा पढ़ाना ये गवारा नहीं देता, ये जेब नहीं देता, कौन तो भी पढ़ा लेंगे तुम्हें, हटो। अल्लाह के नबी बोले उमर कैसी बात कर रही हैं आप, कैसी बात कर रही हैं आप, जानते हो गामिदिया की तौबा अल्लाह कितना कबूल करा, कितना पसंद है गामिदिया की तौबा। एक दिन की नहीं, एक हफ्ते की नहीं, एक महीने की नहीं, हमल की मुद्दत 9 महीने की, दूध छुड़ाने की मुद्दत 2 साल की, लगातार 3 साल तक, लगभग करीब करीब 3 साल की मुद्दत तक उस औरत का एक जज्बा था, ताहिर नहीं या रसूलल्लाह मुझे पाक कर दीजिए। पाक करने का मतलब बिठा को गुसल का पानी उंडोलना नहीं था, पत्थरों से मारकर जान निकालना था, मुझे दुनिया की सजा गवारा है अल्लाह के अजाब के मुकाबले में, अल्लाह के नबी पाक कीजिए। नबी कहते हैं अरे उमर मदीने के 70 वो जहन्नमी जो जहन्नम के हकदार बन चुके हैं, अगर गामिदिया के तौबा के 70 टुकड़े करके जहन्नमियों में अगर अल्लाह बांट दे, वो 70 जहन्नमी गामिदिया के तौबा का एक हिस्सा लेकर जन्नत के काबिल बन जाए। बुखारी की हदीस है। अरे नौजवान साथियों, तुमसे अगर जिना हुआ है, गुनाह हुआ है, सच्चे दिल से तौबा करो, अल्लाह माफ करता, अल्लाह माफ करता। यही जुमला एक और एक सहाबी रसूल के लिए नबी इस्तेमाल करे, उनका नाम मालिक बिन माइस अल असलमी रज़ी अल्लाह तआला। जब उनको संसार किया जा रहा था, खून का एक फुव्वारा निकलकर खालिद बिन वलीद के जिस्म पर पड़ा। खालिद बिन वलीद ने कहा छी गंदे इंसान का खून, छी एक जानी इंसान का खून। अल्लाह के नबी उनकी पीठ थपक कर बोले खालिद तुम ना मालूम क्या माइस बिन मालिक अल असलमी की दुआ को अल्लाह के ता कबूल करया। अरे खालिद अल्लाह तबारक व तआला के पास मालिक बिन माइस अल असलमी की सच्चे दिल से मांगी गई दुआ को इतना कबूल किया कि अल्लाह इसे जन्नती बना दिया, इसे जन्नत में अल्लाह दाखिल कर दिया। और तुम इस इंसान को नापाक इंसान, गंदा इंसान कहते हो, यह जन्नती इंसान है। मेरे दीनी और इस्लामी भाइयों, अपने गुनाहों को अल्लाह के दरबार में रखो, अपनी जिंदगी को सुधारो, अपनी जिंदगी को सुधारो, और अपनी जिंदगी में नमाज जैसी मुकद्दस इबादत को बजा लाओ। अपनी जिंदगी में फैशनों को छोड़ो, अपने तमाम हराम कारियों को छोड़ो, बदकारियों को छोड़ो, अपनी जिंदगी को अल्लाह के नबी सहाबा के रविश पर आइडियल और नमूना बनाकर अमल करो, तभी तुम्हारे लिए कामयाबी मुमकिन है। अल्लाह से मैं दुआ करता हूँ,
اے اللہ ہم تمام کو نبی اور صحابہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم تمام کو تیرے دین پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ اطیع اللہ و اطیع الرسول پر مرتے دم تک عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم تمام کو جنت میں جانے والے تجھے راضی کرنے والے کام کرنے کی توفیق عطا فرما، جہنم میں جانے والے اعمال سے بچا لے اللہ، گناہ کبیراہوں سے ہماری حفاظت کر اللہ، اے اللہ ہم تمام کو الفت و محبت سے رہنے کی توفیق عطا فرما، اتحاد و اتفاق پیدا فرما، ہماری جماعت کے اندر تیری رحمت و برکت نازل فرما، اے اللہ امت مسلمہ کی حفاظت فرما، ہندوستان کے مسلمانوں کی تو حفاظت فرما، حرمین الشریفین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ حرمین الشریفین کی حفاظت فرما، علماء حق کی حفاظت فرما، اے اللہ ملک شام سیریا فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ترکی کے مسلمانوں میں جو زلزلہ آ کر تباہ کاریاں بنی ہیں، اے اللہ ان کے جان و مال جو تباہ ہوئے ہیں، اے اللہ ان کو نعم البدل کی شکل میں تیری نعمتیں عطا فرما، جو نقصان ان کا ہوا ہے اے اللہ نعم البدل کی شکل میں ان پر تیری رحمتیں برکتیں نازل فرما، ہم تمام کے گناہوں کی مغفرت فرما، اے اللہ ہماری جو پریشانیاں ہیں جو حاجتیں ہیں ہر ایک کے دلوں کا بھید تو جانتا ہے، ہر ایک کی پریشانیوں کو دور فرما کر ان کی نیک جائز خواہشات کو تو پورا کر دے میرے مولا، آمین یا رب العالمین. تقبلنا ربنا تقبلنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.